हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक ऑन माय यूट्यूब चैनल। आज का यह वीडियो अनबॉक्सिंग वीडियो है जहां पर मैं आपके लिए लाया हूं टाइप केस एज मैजिक स्टाइल कीबोर्ड, जिसको मैंने परचेज किया है अपने आईपैड प्रो के लिए। तो यहां आपको अनबॉक्सिंग के साथ साथ जीनियर रिव्यू भी देखने को मिलेगा, क्योंकि यह पर्सनल यूज के लिए खरीदा गया है। तो यहाँ पे कोई स्पॉन्सर नहीं, कोई फेक नहीं, जीनियर रिव्यू जहाँ पे आपको बताऊंगा बिल्ड क्वालिटी के साथ साथ इसकी परफॉर्मेंस और हमारे आईपैड प्रो के साथ ये कैसे मैचिंग करता है। तो चलिए जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग देखते हैं और सब उसके पहले इस बॉक्स को देखते हैं, इस बॉक्स किस प्रकार देखने को मिलता है। तो चलिए इस बॉक्स को देखते हैं। तो ये रहा टाइप केस का जो बॉक्स है, वो इस प्रकार हमको देखने को मिलता है। यहाँ पे एक पिक्चर देखने को मिल रहा है जो कि आईपैड प्रो अटैच होने के बाद इस प्रकार हमको देखने को मिलेगा। और दूसरी तरफ यहाँ पे इसका जो ब्रांड है टाइप केस वो लिखा हुआ है। उसके इस सिरे में देखें तो यहाँ पे अलग अलग कलर्स में ये अवेलेबल है, उसके बारे में बताया गया है। और इसकी पीछे साइड जो है इसकी फीचर्स को हाईलाइट किया गया है। यहाँ पे टॉप रो कीज है जो शॉर्टकट के साथ काम करता है, उसको हाईलाइट किया गया है। तो यहाँ पे प्राइस भी मेंशन किया गया है। प्राइस यहाँ पे आपको दिखाई नहीं देगा, मैं आपको बता दूं इसकी प्राइस जो है यहाँ पे जो मेंशन किया गया है वो 19,999 मतलब 20,000। लेकिन उतने पैसे मैंने खर्च नहीं किए हैं, आपको फाइनल में इसकी प्राइस बताऊंगा। तो ये रहा इसकी बॉक्स। अब बात करते हैं इसकी क्विक अनबॉक्सिंग की। तो चलिए इसकी क्विक अनबॉक्सिंग हम जल्दी से देख लेते हैं, उसके बाद बात करेंगे इसकी परफॉर्मेंस, बिल्ड क्वालिटी और प्राइस के बारे में। चलिए देखते हैं अनबॉक्सिंग। अनबॉक्सिंग में आपने देखा कि कौन कौन सी चीजें हमें इन द बॉक्स देखने को मिलता है। अब बात करते हैं कीबोर्ड के बारे में। कीबोर्ड को ओपन करने के लिए आपको यहाँ पे दोनों हाथ से खोलना पड़ेगा, क्योंकि ये एक हाथ से खुलता नहीं है, क्योंकि ये इतनी मैग्नेट इसमें स्ट्रांग फिल किया गया है कि दोनों हाथ से आपको ओपन करना पड़ेगा। एक हाथ नीचे रखना पड़ेगा और एक हाथ को ऊपर, इस तरीके से ओपन करेंगे तो ये इतना ही खुलता है। देख सकते हैं ये इतना ही खुलता है, और बाकी जो खुलने का काम है वो यहाँ से पीछे मुड़ेगा। यहाँ पे ऐसे करेंगे, पीछे तरफ प्रेस करेंगे तो यहाँ से ऐसे इस प्रकार ये अटैच होता है, इंस्टॉल होता है। तो देखने में तो बहुत अच्छा प्रीमियम क्वालिटी का लग रहा है। इसकी जो बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो इसमें जो फिनिशिंग दिया गया है वो प्योर प्लास्टिक है। यहाँ पे कोई मेटल यूज नहीं किया गया है। आप पीछे तरफ भी देखेंगे तो यहाँ पे कोई भी ब्रांडिंग भी नहीं है। जगह जगह यहाँ पे आपको मैग्नेट ही देखने को मिला, यहाँ पे भी मैग्नेट आपको देखने को मिला है। साथ में ये जो अटैच है हमारा आईपैड प्रो वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग मैग्नेट के साथ आता है, जिससे कारण ये हमारे आईपैड प्रो को बहुत टाइट पकड़े हुए हैं, कहीं भी गिरने नहीं देता है। आप इसकी क्वालिटी को देखेंगे, मैग्नेट क्वालिटी को, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं आईपैड प्रो को नहीं पकड़ा हुआ, ये मैग्नेट के सहारे लटका हुआ है। तो इस प्रकार से इसकी जो बिल्ड क्वालिटी आपको देखने को मिलेगा, ये पूरी तरीके से प्लास्टिक से बना हुआ है और ऊपर में लेदर फिनिशिंग करने की कोशिश किया गया, लेकिन लेदर तो है नहीं लगता है मुझे। और इसकी वेट की बात करें तो ऑलमोस्ट आपको आईपैड प्रो के सिमिलर आपकी इसकी वेट है। मतलब आप इसको अटैच करते हैं तो आपका आईपैड प्रो जो वो
डबल हैवी बन जाता है, डबल वेट बन जाता है, तो काफी हेवियर फील हो रहा है। वो तो होना ही है क्योंकि भाई इसके साथ आपको कीबोर्ड दे रहा है, मैग्नेट दे रहा है और ये केस भी आपको ऊपर दे रहा है, तो हैवी तो होना ही है। कोई भी केस लगाओ हेवी हो ही जाता है। लेकिन जो आपको एक्सपीरियंस आपको देखने को मिला यहाँ पे, पूरी तरीके से एक लैपटॉप का एक्सपीरियंस यहाँ पे देखने को मिल रहा है। कोई ऐसा फील नहीं हो रहा है कि ये कोई टैबलेट है। पूरी तरीके से एक मैकबुक या लैपटॉप का एक्सपीरियंस यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो मैंने इसको ओपन करने के बाद 3-4 घंटे यूज किया है। यूज करने के बाद आपको इसका रिव्यू दे रहा हूँ और आगे और इसकी रिव्यू जो है जब 1-2 माह यूज कर लूंगा तो इसकी जो निगेटिव पॉइंट्स है उसको भी आपको प्योरली जेन्युइन तरीके से आपको बताऊंगा। तो अब बात करते हैं इसकी कीबोर्ड के बारे में। कीबोर्ड इसका कैसा है, कीज कैसे काम करता है। तो कीज यहाँ पे देखने को मिल रहा है इस प्रकार से। ये कीज जो है मुझे ना तो ज्यादा छोटा लग रहा है ना ही कोई बड़ा लग रहा है। यहाँ पे इजिली मैं किसी भी चीजों को टाइप कर सकता हूँ। मुझे टाइप करने में यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। हालांकि आपको अगर आप बड़े कीबोर्ड यूज करके आदत हो गई है तो छोटे कीबोर्ड में आपको हाथ बैठाना पड़ेगा, आपको आदत लगाना पड़ेगा। तो ओवरऑल इसकी जो कीज है बहुत सॉफ्ट है, आपको इजिली जो है टाइप का एक्सपीरियंस देगा, बहुत कंफर्टेबल आपको फील कराएगा। बात करें इसकी जो बैकलाइट की, बैकलाइट, इसमें बैकलाइट लगा हुआ है जो कि बहुत अच्छे से काम करता है। आप कहीं पे भी प्रोजेक्ट काम करें जहाँ पे लाइट अचानक से चली गई तो वहां पे आप बैकलाइट का यूज कर सकते हैं, बहुत अच्छा फील होता है। इसमें अलग अलग कलर्स भी आपको देखने को मिलता है। इसकी ब्राइटनेस लेवल को भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें जो टॉप रो है वो शॉर्टकट कीज है, बहुत अच्छे फीचर्स। यहाँ पे फंक्शन FN बटन दिया हुआ है, यहाँ पे कोने में FN बटन है और इसको साथ आप जो टॉप रोज की है उसको दबाते हैं तो अलग अलग फंक्शन कीज वहां पे काम करता है। जैसे कि 1 बटन दबाते हैं तो आपको ब्राइटनेस जो डिस्प्ले है वो कम हो जाता है। 2 नंबर दबाते हैं तो इसकी जो ब्राइटनेस है वो बढ़ जाती है। 3 नंबर दबाते हैं तो वर्चुअल कीबोर्ड ओपन हो जाता है। 4 नंबर दबाते हैं तो सिरी जो होता है आईपैड प्रो का, जैसे कि गूगल का होता है, गूगल असिस्टेंट होता है, उसी तरीके से यहाँ पे सिरी होता है, वो एक्टिव हो जाता है आपकी बातों को सुनने के लिए। 5 दबाते हैं तो आपकी जो बैकलाइट है वो ब्राइटनेस कम ज्यादा आप एडजस्ट कर सकते हैं अलग अलग लेवल में। 6 नंबर दबाते हैं तो आप जो है इसकी जो कलर्स है बैकलाइट की वो चेंज कर सकते हैं। 7, 8, 9 जो है मीडिया कंट्रोल बटन है। 0 और माइनस बटन यहाँ पे जो दिया है वो आपकी रिंगर वॉल्यूम है उसको कम या ज्यादा कर सकते हैं। इसकी एक फीचर जो है मुझे बहुत अच्छा लगा वो है इसी प्लस बटन, जो FN बटन के साथ प्रेस करते हैं तो उसकी जो ट्रैक पैड है, ये जो ट्रैक पैड है इसको लॉक कर देता है। जी हाँ, जो लॉक करने के बाद आपकी जो सीरियस किसी प्रोजेक्ट पे टाइपिंग कर रहे हैं तो आपकी कर्सर को इधर उधर ले जाता है गलती से। तो ये चीजें आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिला क्योंकि आप जो इसको उल्टा लॉक कर सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं। ये डेडिकेटेड बटन दिया हुआ है तो ये बहुत अच्छी चीजें हैं। बात करें इसकी जो शॉर्टकट की, तो इसमें सभी वो शॉर्टकट कीज देखने को मिलता है जो आपको किसी लैपटॉप या मैकबुक में देखने को मिलता है, जैसे कि कट, कॉपी, पेस्ट और साथ ही अलग अलग सॉफ्टवेयर के अनुसार अलग अलग इसमें शॉर्टकट कीज का उपयोग आप कर सकते हैं। जैसे कि मैं यूज करता हूँ LumaFusion, तो LumaFusion के लिए ही मैंने इसको यूज किया है, परचेज किया है, क्योंकि वहां पे बहुत ऐसे शॉर्टकट कीज है जिसके मदद से मैं अपनी एडिटिंग को और फास्ट कर सकता हूँ। ये शॉर्टकट कीज बहुत हेल्पफुल होता है हमको एडिटिंग के साथ साथ टाइपिंग में भी। तो अब बात करते हैं ट्रैक पैड की। ट्रैक पैड इसकी जो मैंने आपको दिखाया, आपको अलग अलग वीडियो में एडिटिंग के साथ मैंने LumaFusion के साथ मैंने ट्रैक पैड को टेस्ट किया तो ये 2 फिंगर और 3 फिंगर के साथ काम करता है। 3 फिंगर के साथ आप जो है अलग अलग ऐप में स्विच कर देते हैं और 2 फिंगर के साथ आप जो है किसी भी ऐप के अंदर जो है स्वाइप करते हैं, स्क्रॉल करते हैं। आपने देखा जिस तरीके से मैंने LumaFusion में इस तरीके से टाइम लाइन को इस तरीके से मैं 2 फिंगर के साथ आगे पीछे ले जा रहा हूं। ये बहुत अच्छी तरीके से, स्मूथ तरीके से काम कर रहा है। ट्रैक पैड भी बहुत अच्छी फीचर्स है जिसके कारण मैं अपनी एडिटिंग को फास्ट कर सकता हूं। ट्रैक पैड के बाद बात करते हैं इसकी बैटरी की। बैटरी मुझे नहीं लगता कि ये इसकी बहुत कम टिकने वाली है, क्योंकि लगातार मैंने 5-6 घंटे इस पर काम कर लिया है। जब से मैंने ओपन किया है तो मैंने इसको टेस्ट किया, उसके बाद ये वीडियो बन रहा है। तो मैंने 5-6 घंटे तक अभी तक यूज किया है, अभी तक कोई चार्ज नहीं किया है। पहले से जो बॉक्स में चार्ज आया है उसी को मैं यूज कर रहा हूँ, अभी तक कोई चार्ज नहीं किया है। तो मुझे ऐसा लगता है कि इसकी बैटरी भी बहुत अच्छी है, जानदार है, कोई यहाँ पे दिक्कत नहीं आने वाला है। क्योंकि हम बैकलाइट के साथ यूज कर सकते हैं, बिना बैकलाइट के साथ भी यूज कर सकते हैं। तो दिन में बैकलाइट ऑन करने की कोई
कारण ही नहीं बनता, तो बिना बैकलाइट के यूज करेंगे तो मुझे लगता है ये महीनों भी चलने वाला है। बात करें इसकी प्राइस की, इसकी जो प्राइस रहता है वो 9000 के अराउंड रहता है, लेकिन मैंने समर सेल ऑफर में परचेज किया है तो मुझे ये देखने को मिला है 8200 रुपीज में। तो ये अगर कंपेयर करें एप्पल मैजिक कीबोर्ड की तो कई गुना सस्ता है, और उस एक्सपीरियंस को हम जो है इस 8000 में ले सकते हैं। तो ये प्राइस कंपेयर करें तो भी एप्पल मैजिक के मुकाबले बहुत कम है, बहुत कम है। और इस प्राइस में इस तरह की कीबोर्ड आपको देखने को मिल रहा है, वो भी मैजिक स्टाइल में, मैग्नेटिक स्टाइल में, तो बहुत अच्छी डील है मैं समझता हूँ। और मैंने जो लास्ट टाइप केस का जो फोलियो कीबोर्ड परचेज किया था उसकी एक्सपीरियंस बहुत घटिया था, क्योंकि वो बहुत ज्यादा लेग कर रहा था, उसके ट्रैक पैड भी ठीक से काम नहीं कर रहे थे, कीबोर्ड भी ठीक से काम नहीं कर रहे थे, बहुत लेग कर रहा था। लेकिन ये टाइप केस का ही दूसरा मॉडल है, ये मैग्नेटिक मॉडल है। ये वाला जो कीबोर्ड से मैं बहुत ज्यादा सेटिस्फाई हूँ, मैं इसको वापस नहीं करने वाला हूँ, बहुत यूज करने वाला हूँ, ये यूजफुल गैजेट होने वाला है मेरे लिए। अगर आपको कोई डाउट है इस कीबोर्ड के बारे में, कोई सवाल पूछना है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। मैं जैसे यूज करते जाऊंगा इसके निगेटिव पॉइंट्स भी आते जाएगा, उसको भी मैं लेकर एक नया वीडियो, सेपरेट वीडियो 1 माह या 1.5 माह बाद आपको बताने वाला हूँ, बनाने वाला हूँ। तो इस चैनल को, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अगर कोई सवाल है तो कमेंट कर सकते हैं, और इस वीडियो को चाहो तो शेयर भी कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।